32 31 30 पर्यंत जायचं पार्ट 1 नेक्स्ट पार्ट 2 आरंभ करिवा 31 ओके देखो 31 पी रे स्थानांक ला 1 2 क्यू हला 2 3 हला अंक तो सरळ करे स्लोप स्लोप सूत्र पकेवा स्लोप एम इक्वल टू y2 minus y1 by x2 minus x1 equal y2 minus y1 by x2 minus x1 2 by 1 equal to 1 answer kata aso 1 tole slope kata bo slope hela 1 3 minus 2 1 2 minus 1 1 1 by 1 equal to 1 नेक्स्ट 32 संग्रहित तथ्य को कौन कहा जाए लब्धांक संग्रहित तथ्य को संग्रहित तथ्य को कौन कहा जाए लब्धांक संग्रहित तथ्य को प्रश्न थिला 32 संग्रहित तथ्य कौन कहा जाए लब्धांक नेक्स्ट 33 40-50 संभागर मध्यबिंदु इक्वल 40 + 50 बाई 2 निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा विभक्त 2 90/2 इक्वल टू 45 प्रश्न थिला मध्यबिंदु मध्यबिंदु सूत्र होला निम्न सीमा प्लस ऊर्ध्व सीमा विभक्त 2 नेक्स्ट 34 होला 34 निम्न सीमा से कोटा 50 निम्न सीमा एथरे आसो केते निम्न सीमा 50 लेख जल्दी नेक्स्ट 35 गोटे लुडु गोटे की थरे गड़ेले लुडु गोटे की थरे गड़ेले 1 2 3 4 5 6 इस प्रकार नलेला 6 35 नंबर गोटे लुडु गोटे की थरे गड़ेले इस प्रकार नलेला 6 ई घटनाटी फल ई घटनाटी फल होउची कोन ई घटनाटी फल बिलो 5 ई घटनाटी फल हला केते बिलो 5 फल हला फल बिलो 5 ताले ई इक्वल टू केता आसीबो 1 2 3 4 ताले ई रो कार्डिनल 4 आसीला प्रोबेबिलिटी ई ई रो कार्डिनल बाय एस रो कार्डिनल 4 बाय 6 इक्वल 2 बाय 3 नेक्स्ट 36 36 गोटे लुडु को थरे गड़ाला घटना गोटे लुडु को थरे गड़ा गला ताले ए से काट नला 6 36 नंबर ई देला 2 4 6 ताले ई रो काट नाल केता आसीला 1 2 3 3 प्रोबेबिलिटी ई एला ई रो काट नाल बाय एस रो काट नाल 3 बाय 6 इक्वल 1 बाय 2 36 आंसर के तो प्रोबेबिलिटी 1 बाय 2 नेक्स्ट 37 गोटे मुद्रा को थरे टॉस करले गोटे मुद्रा को थरे टॉस करले सैंपल स्पेस गोटे मुद्रा को थरे टॉस करले सैंपल स्पेस है एच सैंपल स्पेस आसीबो ए चाउ टी 37 नेक्स्ट 38
ଗୋଟେ ଚତୁର୍ଭୁଜର ବାହୁମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁକୁ କ୍ରମାନ୍ୱୟରେ ଯୋଗ କଲେ ଚତୁର୍ଭୁଜ ଏ ବି ସି ଡି ଚତୁର୍ଭୁଜର ବାହୁମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟ କ୍ରମାନ୍ୱୟରେ ଯୋଗ କଲେ ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁ ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁକୁ କ୍ରମାନ୍ୱୟରେ ଯୋଗ କଲେ ଚତୁର୍ଭୁଜରେ କ'ଣ ହେବ ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର କ'ଣ ହେବ ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏସ୍ ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏସ୍ ଏକ ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏସ୍ ଏକ ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ହେଲା ପ୍ରମାଣ ବି କରିବ ଗୋଟେ ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ବି ଡି କର୍ଣ୍ଣ ଅଙ୍କନ କରିଦେ ବି ଡି କର୍ଣ୍ଣ ଅଙ୍କନ କଲେ ଏ ବି ଡି ତ୍ରିଭୁଜରେ ପି ଆଉ କି ହେଉଛି ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁ ଏ ବି ଆଉ ଏକ୍ୟୁର ତେଣୁକରି ଏ ବାହୁ ସହିତ କ'ଣ ଆସିବ ସମାନ୍ତର ଏବଂ ଅର୍ଦ୍ଧେକ ସେମିତି ଏ ବାହୁ ସମାନ୍ତର ଆସିବ ଏବଂ ଅର୍ଦ୍ଧେକ ହେଲା ତା ଦୁଇଟାକୁ ସମାନ ହେଲା ଏବଂ ସମାନ୍ତର ହେଲା ସେହିପରି ଏସି କର୍ଣ୍ଣ ଅଙ୍କନ କରିଦେଲେ କ୍ୟୁ ପି ପି ଏସ୍ କ'ଣ ହେବ ସମାନ ହେବ ଏବଂ ସମାନ୍ତର ହେବ ତେଣୁକରି ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏସ୍ ଏକ ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ଗୋଟେ ଚତୁର୍ଭୁଜର ବାହୁମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁକୁ କ୍ରମାନ୍ୱୟରେ ଯୋଗ କଲେ ଉତ୍ପନ୍ନ ଚିତ୍ରଟି ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ଥାର୍ଟି ନାଇନ୍ ପଞ୍ଚଭୁଜର କୋଣମାନଙ୍କର ପରିମାଣ ପଞ୍ଚଭୁଜର କୋଣମାନଙ୍କର ପରିମାଣ ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଟେନ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଫର୍ଟି ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ନାଇଣ୍ଟି ଗୋଟେ ପଞ୍ଚଭୁଜର କୋଣମାନଙ୍କର ପରିମାଣ ଦେଲା ଏବଂ ସେ ଏକ୍ସ ମାନ କେତେ ପଞ୍ଚଭୁଜର କୋଣମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଅଶୀ ଡିଗ୍ରୀ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଏନ୍ ମୂଲ୍ୟ କେତେ ବାହୁ ସଂଖ୍ୟା ଏନ୍ କେତେ ହେଲା ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚରୁ ଦୁଇ ଗଲେ ତିନି ହେଲା ତାହେଲେ ପଞ୍ଚଭୁଜର ସମସ୍ତ କୋଣମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ହେଲା କେତେ ତିନି ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଅଶୀ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଅଶୀ ଏନ୍ର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ପାଞ୍ଚ ହେଲା ବୁଝିଲେ ତ କୋଣ ପାଞ୍ଚଟା ଦେଇଦେଲା ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଟେନ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ଟୁ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଫର୍ଟି ଟୁ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ନାଇଣ୍ଟି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଏଇଟି ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ଟୁ ଏକ୍ସ ଥ୍ରୀ ଏକ୍ସ ଫାଇଭ୍ ଏକ୍ସ ସେଭେନ୍ ଏକ୍ସ ସେଭେନ୍ ଏକ୍ସ କ୍ଲିଅର୍ ମାଇନସ୍ ଟେନ୍ ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ମାଇନସ୍ ଟେନ୍ ମାଇନସ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ମାଇନସ୍ ଥାର୍ଟି ମାଇନସ୍ ସେଭେଣ୍ଟି ମାଇନସ୍ ନାଇଣ୍ଟି ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ସିକ୍ସଟି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଫାଇଭ୍ ଫିଫ୍ଟି ଅଠର କି ଚଉବନ ପାଞ୍ଚଶହ ଚାଳିଶ ତେବେ ସେଭେନ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ପ୍ଲସ୍ ସେଭେନ୍ ହଣ୍ଡ୍ରେଡ୍ ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହଣ୍ଡ୍ରେଡ୍ ଏକ୍ସ ମାନ କେତେ ହେଲା ଶହେ ଡିଗ୍ରୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଥିଲା ଏକ୍ସ ମାନ କେତେ ଏକ୍ସ ମାନ ହେଲା ଶହେ ଡିଗ୍ରୀ ନେକ୍ସଟ ଫର୍ଟି ଫର୍ଟି ସୁଷମ ଦଶଭୁଜର ଗୋଟିଏ ଅନ୍ତସ୍ଥ କୋଣର ପରିମାଣ ସୁଷମ ଦଶଭୁଜର ଗୋଟିଏ ଅନ୍ତସ୍ଥ କୋଣର ପରିମାଣ ସୁଷମ ଦଶଭୁଜର ସମସ୍ତ କୋଣମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ଦେଖିବା ତାହେଲେ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଅଶୀ ଡିଗ୍ରୀ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଅଶୀ ଡିଗ୍ରୀ ହେଉଛି ସମସ୍ତ କୋଣମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ସୁଷମ ଦ୍ୱାଦଶ ଭୁଜର ସୁଷମ ଦ୍ୱାଦଶ ଏନ୍ ଜାଗାରେ ବାର ଲେଖ ବାର ମାଇନସ୍ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଅଶୀ ଡିଗ୍ରୀ ବାର ଦୁଇ ଗଲେ କେତେ ହେଲା ଦଶ ଇଣ୍ଟୁ ଶହେ ଏଇଟା ସମସ୍ତ କୋଣ ଏଇଟା ହେଲା ସମସ୍ତ କୋଣ ତାହେଲେ ବାରଟା ବାହୁ ଡିଭାଇଡ଼େଡ୍ ବାଇ ବାର ଗୋଟେ ଅନ୍ତସ୍ଥ କୋଣ ହେବ କ'ଣ କରିବା ବାର ହରିଦ ବାର ଗଦ ପନ୍ଦର ପନ୍ଦର ଦଶ ଶହେ ପଚାଶ ଡିଗ୍ରୀ ଶହେ ପଚାଶ ଡିଗ୍ରୀ ସୁଷମ ଦ୍ୱାଦଶ ଭୁଜର ଗୋଟେ ଅନ୍ତସ୍ଥ କୋଣର ପରିମାଣ କେତେ ହେବ ଶହେ ପଚାଶ ଡିଗ୍ରୀ ନେକ୍ସଟ ଫର୍ଟି ୱାନ୍ ଏ ବି ସି ଡି ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ରରେ ଏ ବି ସି ଡି ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ଏ ବି ସି ଡି ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ର ଏ ବି ସି ଡି ସାମନ୍ତରିକ ଚିତ୍ରରେ ଏଇ ଲମ୍ବ ସି ଡି ଏ ଇ ଲମ୍ବ ସି ଡି ଏ ଏଫ୍ ଲମ୍ବ ବି ସି ଏ ଏଫ୍ ଲମ୍ବ ବି ସି ହେଲେ ବି ଡି ଅନୁପାତ ବି ସି ଅନୁପାତ ସି ଡି ବି ସି ବି ସି ହେଲା ଥ୍ରୀ ଏକ୍ସ ସି ଡି ହେଲା ଟୁ ଏକ୍ସ ସି ଡି ହେଲା ଟୁ ଏକ୍ସ ହେଲେ ଏ ଏଫ୍ ସେ ଦେଇଛି ଏ ଏଫ୍ ଅନୁପାତ ଏଇ କେତେ ଦେଖ ସାମନ୍ତରିକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଭୂମି ଗୁଣନ ଉଚ୍ଚତା ଭୂମି ଗୁଣନ ଉଚ୍ଚତା ଭୂମି ଗୁଣନ ଉଚ୍ଚତା ହେଲେ ଡି ସି ଗୁଣନ ଏ ଇ ଡି ସି ଗୁଣନ ଏ ଇ ଗୁଣନ ସି ଏ ଇ ଯାହା ହେବ
बीसी गुणन एफ से हाब ए एफ से हाब सामंतरिक क्षेत्र क्षेत्रफल भूमि गुणन उच्चता भूमि गुणन उच्चता भूमि गुणन उच्चता क्लियर देख डीसी मूल्य के टू एक्स डीसी मूल्य है टू एक्स इंटू ए बीसी मूल्य है थ्री एक्स इंटु ए एफ ए एफ एक्स टू एक्स कटिगला प्रश्न देखिए ए एफ अनुपात ए एफ ए एफ ए गुणन अच्छे गोटे हरण हो एपट अच्छे दुई तीन टा गुण अच्छे हरण हो तीन तेल दुई अनुपात तीन इजिकल टू ए एफ अनुपात ए प्रश्न दे एफ अनुपात ए इक्वल टू इज टू थ्री दुई अनुपात तीन सामंतरिक क्षेत्र क्षेत्रफल भूमि गुणन उच्चता 41 गला नेक्स्ट 42 42 एबीसीडी ट्राफिजम रे ए बी सी डी ट्राफिजम ए बी सी डी ट्राफिजम रे ए बी समांतर सी डी ए बी समांतर सी डी ए डी सी क्षेत्रफल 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 13 वर्ग सेमी 13 वर्ग सेमी हेले बी डी बी सी क्षेत्रफल केते डी बी सी क्षेत्रफल भी 13 वर्ग सेमी हबो ए डी सी त्रिभुज ए डी सी त्रिभुज क्षेत्रफल 13 वर्ग सेमी हेले बी डी सी त्रिभुज क्षेत्रफल से 13 वर्ग सेंटीमीटर हबो काहेकि हबो एका भूमि पर रहिले ए डी सी त्रिभुज बी डी सी एका भूमि पर अवस्था एवं एका समांतर सरलेखा मध्ये दुटियाक त्रिभुज अवस्थित हेले दुटियाक त्रिभुज क्षेत्रफल कौन हम समान काहेकि समान होगा भूमि उच्चता समान हम भूमि उच्चता समान हम यही त्रिभुज भूमि यार भूमि उच्चता तेल यही त्रिभुज यहाँ भूमि यहाँ भी उच्चता दुटाक उच्चता कौन हम सामान एका भूमि एका उच्चता तेणु क्षेत्रफल सामान हम ए डी सी त्रिभुज क्षेत्रफल 13 वर्ग सेमी हेले डी बी सी त्रिभुज क्षेत्रफल 13 वर्ग सेमी हम नेक्स्ट 43 ए बी सी त्रिभुज एक्स मध्यमा ए बी सी त्रिभुज ए बी सी त्रिभुज एक्स मध्यमा बी एक्स सामान एक्स सी ए बी एक्स मध्यमा ए बी एक्स त्रिभुज क्षेत्रफल ए बी एक्स क्षेत्रफल 13 सेंटीमीटर जब मध्यमा है ये 13 ये भी कौन हम ये भी 13 सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर हम कारण यहाँ मध्यमा दुटाक त्रिभुज एका शीर्ष बिंदु एका भूमि पर अवस्थित गोटे शीर्ष बिंदु हेल्ले दुटाक क्षेत्रफल कौन हम हाफ भूमि गुणन उच्चता हाफ भूमि गुणन उच्चता तेल कौन हम दुटा उच्चता कौन आसो सामान आसो आ दुटाक भूमि कौन होगा सामान होगा तेल दुटा त्रिभुज ए बी एक्स त्रिभुज क्षेत्रफल 13 वर्ग सेंटीमीटर ए सी एक्स त्रिभुज क्षेत्रफल 13 वर्ग सेंटीमीटर हम प्रश्न कहूँ ए बी सी त्रिभुज क्षेत्रफल केते ए बी सी त्रिभुज क्षेत्रफल हम 13 गुणन 13 इजिकल टू 26 वर्ग सेंटीमीटर कारण भूमि दुटा सामने उच्चता दुटा सामने ये त्रिभुज दुटा क्षेत्रफल कौन हम सामान हम तो ए बी सी त्रिभुज क्षेत्रफल हम 26 वर्ग सेमी नेक्स्ट 44 गोटे ट्राफिजर समांतर बाहर दैर्घ्य 3 सेमी 5 सेमी ट्राफिजमर समांतर बाहुद्वय 3 सेमी 5 सेमी तले ए बी सी डी समांतर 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 5 सेमी 3 सेमी ट्राफिजर समांतर बाहुद्वय 3 सेमी 5 सेमी सेना मध्ये व्यवधान 3 सेमी व्यवधान 3 सेमी अर्थात उच्चता हेला 3 सेमी तले ट्राफिजर क्षेत्रफल हाफ इंटु समांतर बाहुद्वयर समष्टि इंटु उच्चता 8 प्लस 3 दुई गेट का 4 12 वर्ग सेंटीमीटर ए बी सी डी ट्राफिजम क्षेत्रफल 12 वर्ग सेंटीमीटर
ट्राफिजम क्षेत्रफल हाफ इंटु समांतर बाहुद्वयर समष्टि इंटु उच्चता। नेक्स्ट 45 गोटे आयतघन पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल आयतघन पार्श्वपृष्ठतल 2 होल इंटु एल प्लस बी इंटु एच गोटे आयतघन पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्र 336 वर्ग मीटर 336 वर्ग मीटर। भूमिर परिसीमा है 24 मीटर भूमिर परिसीमा है 2 होल इंटु एल प्लस बी भूमिर परिसीमा है 24 मीटर हेले उच्चता के 2 होल इंटु एल प्लस बी जगह आम 24 बसईदे 24 इंटु एच इक्वाल 336 वर्ग मीटर एच इज इक्वाल टू 336 बाई 24 क्लियर हरिद 24 के 24 9 छे 24 चौकू 96 14 मीटर उत्तर के 14 मीटर है लाट अप्सन ना प्रश्न उत्तर भूल अच्छे उत्तर वाला भूल अच्छे आंसर के 14 मीटर। नेक्स्ट 46 समघन पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल समघन पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल है 4 इंटु बाहुर स्क्वायर 4 इंटु बाहुर बाहू को आम ए नवा समघन पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्र 4 ए स्क्वायर 26 वर्ग सेंटीमीटर हेले समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल केते समघन पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल 26 वर्ग सेमी हेले समघन समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल केते समघन पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल 4 ए स्क्वायर हेला 26 वर्ग सेमी ए स्क्वायर हेला 26 बाई 4 वर्ग सेमी समग्र पृष्ठतल है 6 ए स्क्वायर इज इक्वल टू 26 बाय 4 इंटु 6 दुई रे काटले 2 2 के 26 काटी देले 13 3 के 39 वर्ग सेमी। 46 नंबर आसो समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल हो 39 वर्ग सेमी। नेक्स्ट 47 गोटे समघनकार पानी टांकीर गभीरता 2 मीटर समघनर बाहू जदि ए है दैर्घ्य प्रस्थ उच्चता सब सामान समघनकर पानी टांकीर गभीरता 2 मीटर अर्थात समघन उच्चता 2 मीटर उच्चता हेल्ला समघन ताक कह तार दैर्घ्य प्रस्थ उच्चता सब सामान तेल से समघन बाहू ताला 2 मीटर हेले से कौचि एत लिटर पा धर ये घनफल बाहर कै समघन घनफल है बाहूर क्यू 2 मीटर रो क्यू इक्वल टू 8 घन मीटर केते पानी धरिबो 1 घन मीटर होची 1000 लीटर अष्टम श्रेणी पढ़ी 1000 लीटर ताले 8 घन मीटर केते पानी धरिबो 8 गुणन 1000 इक्वल टू 8000 लीटर पानी धरिबो ताले इथरे केते पानी धरिबो 8000 लीटर 1 घन मीटर इक्वल टू 1000 लीटर क्लियर। नेक्स्ट 48 3 sin 30° -4 sin Q 30° र मूल्य केते 3 sin 30 है 1/2 -4 साइन क्यू 30 साइन 30 हेल्ला 1/2 क्यू 3/2 -4 × 1/8 4 के 8 काटले के 2 तले 3/2 -1/2 लस आसला 2 3 माइनस 1 2/2 इज इक्वल टू 1 48 आंसर आसीबो 1 साइन 30 1/2 मन रखियो ना सब डाको साइन थर्टर मूल्य के 1/2। नेक्स्ट 49 मन रहूनी कहल हम कि दशम श्रेणी 180 पर्यटन मन रखा पड़ो ए घोषित नवम सूत्र सब 48 गले 49 स्क्वायर 60 -tan² 60 सीधा सूत्रटा सूत्र कौन है सूत्रटा घोषित वर्ग सूत्र सेक्वायर थीटा
माइनस टैन स्क्वायर थीटा इजिकल टू वन थीटा माने कौन दुटाक कोणर मूल्य थीटा अर्थ हो कोणर मूल्य सिक्सटी थीटार अर्थ सिक्सटी थीटार सिक्सटी दुटा थीटा सामान तर से कथे माइनस टैन स्क्वायर थीटा वन से क्वार सिक्सटी माइनस टैन स्क्वायर सिक्सटी इजिकल टू वन। नेक्स्ट फिफ्टी एक ट्राफिजम अंकन करेंगे केतोटी तथ्य आवश्यक ट्राफिजम अर्थ चतुर्भुज अंकन करेंगे केतोटी तथ्य आवश्यक पांचटी तथ्य चतुर्भुज अंकन करने पांचटी तथ्य आवश्यक से ट्राफिजम अंकन करने केतोटी तथ्य आवश्यक पांचटी तथ्य आवश्यक सेट टू सरला। नेक्स्ट सेट थ्री थैंक्स।